गाइज़ आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक ओप्पो का फ़ोन है और उसमें आपको एक प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में साउंड जो है वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। यानी कि दोस्तों जब भी आपके फ़ोन में कोई भी कॉल करता है तो वो जो है वो यहाँ पे नहीं बजता है आपका फ़ोन में। और यहाँ पे जब भी आप YouTube में वीडियो वगैरह प्ले करके देखते हैं तो यहाँ पे वीडियो तो चलती है, बट दोस्तों यहाँ पे साउंड जो है वो बिल्कुल भी नहीं आता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों कभी कभी इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, तो इसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले तो गाइस आपको अपने फ़ोन को अपडेट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों अपडेट जैसे ही करेंगे तो फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो यहाँ पे अपडेट करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाके यहाँ पे दोस्तों अपडेट वाले ऑप्शन पे मतलब कि क्लिक करना होता है। और अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया है तो आपके फ़ोन में आ जाएगा, और अगर आपके फ़ोन में अपडेट नहीं आया है तो वो जो अपडेट है वो नहीं आएगा। तो आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में अपडेट आ रहा है या नहीं आ रहा है। और अगर अपडेट नहीं आता है तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करना है। दोस्तों रिबूट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो कभी कभी दोस्तों यहाँ पे आपके फ़ोन के सॉफ्टवेयर में कभी कभी प्रॉब्लम आती है, तो ये प्रॉब्लम जो है वो रिबूट करने से सॉल्व हो जाती है। और अगर दोस्तों आपके फ़ोन में पानी वगैरह चला गया है और या तो फिर स्पीकर वगैरह यहाँ पे इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप जो है मोबाइल शॉप के दुकान पे जा सकते हैं। और वहाँ पे आपको अगर आपके फ़ोन जो है वो वारंटी में है तो आपको वो जो है वो फ्री में यहाँ पे रिपेयर करके दे देगा। और अगर आपका फ़ोन वारंटी में नहीं है तो आपको कुछ पैसा यहाँ पे देना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप सब लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।